हेलो फ्रेंड्स, अगेन वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। और आप लोग कैसे हो? आई होप यू आर डूइंग वेल। तो आज मैं आपके संग देखिए क्रम्पिंग हेयर पे आप क्रम्पिंग कैसे कर सकते हैं घर पे इजीएस्ट वे पे। क्योंकि हमारे पास टूल्स तो होते हैं बट हम डरते हैं कि पता नहीं हम कैसे क्रम्पिंग करें या क्या करें। बहुत से लोग कर भी लेते होंगे डेफिनेटली, बट मैं आज आपको दिखाऊंगी कि आप घर पे ही कितनी आसानी से क्रम्पिंग कर सकते हो। अगर मेरे बच्चों की नॉइज़ आ रही हो तो जस्ट इग्नोर। तो चलिए फिर ज़्यादा बातें नहीं करते, हम देख लेते हैं कि कितने ईजीएस्ट वे पे हम अपने हेयर पे क्रम्पिंग कर सकते हैं। और एक बात मैं आपको बता दूं कि क्रम्पिंग से होता क्या है, जैसे मेरा भी बाल बहुत बाउंसी नहीं है ना घना है, मेरा भी बाल बहुत पतला है। तो क्रम्पिंग से हमारा जो बाल है वो बाउंसी हो जाता है, थोड़ा सा हैवी लुक हमको प्रोवाइड करता है हमारे बालों को। तो आप बिगनर हो या अगर आपको नहीं आता है, आप बिगनर हो या आता भी है, तो कुछ छोटी छोटी टिप्स होती हैं जो हमें देखनी होती हैं, समझनी होती है हेयर में जब हम क्रम्पिंग कर रहे होते हैं। ठीक है, तो चलिए फिर हम देख लेते हैं कि हमको क्रम्पिंग कैसे करनी है। ओके, तो देखिए हमें पहले अपने बाल को 4 पार्ट्स में डिवाइड कर लेना है। पहले बीच से मैंने मांग निकाली, अब ईयर की तरफ से मैं अपने बालों को डिवाइड कर लूँगी। मीन्स हमें पूरा 4 पार्ट्स में अपने बाल को डिवाइड कर लेना है, अपने हेयर्स को। ओके, आपके पास वो पिन हो जिससे हम बाल सिक्योर करते हैं, नहीं है तो क्लचर तो सबके पास होते हैं, तो आप उनसे देखिए। मैंने 4 सेक्शन में इनको डिवाइड कर लिया है। अब हमको आगे वाला सेक्शन लेना है। मैंने अपनी मशीन जो है वो ऑन कर दी है, क्रम्पिंग मशीन। उसके बाद अब मैं क्या करूँगी कि मैंने ये जो बाल लिए आगे के, इनको मैं थोड़ा थोड़ा इनका सेक्शन लूँगी, हल्का सा कॉम्ब करने के बाद बाकी बालों को फिर मैं क्या बोलते हैं, क्लचर की हेल्प से सिक्योर कर दूंगी। अब मैंने आधा बहुत थोड़ा सा पार्ट लिया और उसको अब मैं क्रम्पिंग मशीन की हेल्प से अपने हेयर्स को क्रम्पिंग करूँगी। ओके, तो आपको देखिए हमेशा स्कैल्प से 1 और 2 इंच की दूरी से ही करना होता है। स्कैल्प से बिल्कुल जॉइंट करके हमें क्रम्पिंग कभी नहीं करनी चाहिए, इससे हमारी स्कैल्प जो है डैमेज हो सकते हैं। देखिए क्रम्पिंग हो, कोई भी आप मशीनरी टूल्स अपने हेयर पे यूज़ करते हो तो उससे हमारे बाल डैमेज तो होते ही हैं, बट कभी कभी चल जाता है। ओके, तो और क्रम्पिंग करने से पहले अपने हेयर्स को ज़रूर वॉश करके क्रम्पिंग करिए। और हेयर प्रोटेक्शन जो स्प्रे आता है वो आप इसमें स्प्रे करिए, या फिर अगर आपके पास नहीं है तो आप कोई भी सीरम का यूज़ कर सकते हो। आज मैंने हेयर वॉश किया था तो मैंने सीरम पहले ही अप्लाई करा हुआ था, इस वजह से मैंने इस वीडियो के बीच में नहीं किया। बट मैं आपको बता रही हूँ कि जब भी आप क्रम्पिंग करो तो हेयर स्प्रे या फिर सीरम का यूज़ ज़रूर करिए, क्योंकि क्रम्पिंग करने के बाद हमारा बाल थोड़ा सा ड्राई लगने लगता है। तो हम अगर सीरम या फिर हेयर प्रोटेक्शन का यूज़ करेंगे तो हमारे जो हेयर होंगे वो थोड़ा सा शाइनी लुक देंगे। तो देखिए कितनी अच्छी क्रम्पिंग हुई है। आपको जितनी भी आप मतलब प्रेशर से करोगे तो वो ज़्यादा होगी। आपको जिस अकॉर्डिंग आपको क्रम्पिंग चाहिए उस अकॉर्डिंग आप अपनी मशीन पे प्रेशर दे सकते हो। और बहुत ही केयरफुली तरीके से आपको आगे का जो इसका पॉइंट है उसको पकड़ना होता है, क्योंकि ये बहुत हीट करने लगता है, तो आप के हाथ में कहीं बर्न ना हो जाए, इस वजह से। अब मैंने आगे के अपने दोनों सेक्शन को क्रम्पिंग कर ली है। अब मैं पीछे के सेक्शन को थोड़े थोड़े हेयर लेके उनकी क्रम्पिंग कर रही हूँ। ठीक है, तो क्रम्पिंग में यही सब छोटी छोटी चीज़ें हमको बहुत ध्यान देनी होती हैं, और विदाउट एनी टेंशन आप इसको कर सकते हो। और एक बात, अगर आपको जो मैं यहाँ पे क्रम्पिंग मशीन का यूज़ कर रही हूँ, अगर आपको इसका पूरा फुल रिव्यू चाहिए तो प्लीज़ कमेंट डाउन, मुझे आप कमेंट करके बता सकते हो। ये बहुत अच्छी मतलब मशीन है क्रम्पिंग की, और ये 3 है। इससे आप स्ट्रेटनिंग भी कर सकते हो, कर्लिंग भी कर सकते हो, देन क्रम्पिंग भी कर सकते हो। ओके, तो आपको एक साथ 3 चीज़ें इसमें मिल रही हैं, तो आप इसमें तीनों का ही यूज़ कर सकते हो, और बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस में। ठीक है, कोई रिस्पॉन्सर्ड नहीं है, इसी वजह से मैं आपसे बोली हूँ। अगर आपको नीड हो तो आप ज़रूर बताइएगा, तो मैं आपके संग इसका फुल रिव्यू भी, ओनली मशीन का फुल रिव्यू भी शेयर कर दूँगी। तो इसके बाद अब मैंने दूसरी तरफ के सेक्शन को थोड़े थोड़े हेयर लिए हैं सेक्शन बाई, और उनको अब मैं थोड़ा सा हैंड से ही कॉम्ब कर रही हूँ।
तो आप इस तरीके से कोई भी मतलब बीच में हेयर्स में कोई भी किसी भी तरीके की गांठें नहीं होती हैं या वो नहीं होनी चाहिए। इस वजह से आप बहुत हेयर कॉम्ब करते हुए फिर क्रम्पिंग करिए। और अगर आपके हेयर गंदे होंगे, आपने वॉश नहीं किए होंगे, तो क्रम्पिंग मशीन जो है धुआं छोड़ने लगती है। कभी आपने देखा हो या पार्लर में कराया हो तो धुआं छोड़ने लगती है। इस वजह से हमेशा हेयर वॉश करके ही आप क्रम्पिंग करें। जस्ट फॉर एडवाइस है ये, एक आपको हमेशा इस चीज़ पे ध्यान देना चाहिए। आप क्रम्पिंग करो या स्ट्रेटनिंग करो, कलरिंग करो, कुछ भी करो, तो ये है देखिए फाइनल लुक आफ्टर। बिफ़ोर देन आफ्टर आप देख सकते हो मेरा बाल कितना ज़्यादा बाउंसी लग रहा है, कितना घना लग रहा है। देख सकते हो आप कि कितना अच्छा लग रहा है। अब आप इसमें किसी भी तरीके की हेयर स्टाइल कर सकते हो। अगर आपको हेयर स्टाइल का भी वीडियो चाहिए तो आप मुझे बता सकते हो, तो मैं ज़रूर आपको क्रम्पिंग जिन हेयर में क्रम्पिंग करी हो उनमें हेयर स्टाइल कैसे करनी चाहिए मैं आपके संग ज़रूर शेयर करूँगी। देखिए ब्राइडल हो या आप कभी भी पार्लर जाते हो तो आप इस चीज़ पे ध्यान देते होगे कि हमेशा पार्लर वाली जो मैम होती हैं वो हमेशा पहले आपके बालों को क्रम्पिंग करती हैं, उसके बाद ही कोई हेयर स्टाइल उसमें क्रिएट करती हैं, कोई हेयर स्टाइल बनाती हैं। क्योंकि उसके बाद जब हम हेयर स्टाइल बनाते हैं ना तो वो बहुत अच्छा उभर के आती है हमारी हेयर स्टाइल और बाल बहुत ज़्यादा बाउंसी लगता है हमें। देखिए कितना अच्छा बाल लग रहा है, कितना बाउंसी लग रहा है, प्लस बहुत अच्छा लुक आपको प्रोवाइड करता है। हम हमेशा थक जाते हैं ना कि हेयर स्टाइल या स्ट्रेट हेयर से, तो आप इस तरीके से अपने हेयर करके एक पा सकते हैं अपनी न्यू लुक। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो मेक श्योर लाइक एंड सब्सक्राइब, ओके। और आपको जिस तरीके की वीडियो देखे तो आप कमेंट कर